दादू, ये आपकी बेटी का फोन आ रहा है किसी। अबे साले, ये मेरी बेटी नहीं है, मेरी बेबी है। अभी यार बहुत ठंड हो रही है। हाँ यार बहुत ठंड हो रही है। हाँ यार बहुत ज्यादा ठंड हो रही है। भाई वैसे सबसे ज्यादा बर्फ पड़ती कहाँ है? भाई पता नहीं, तू बता। भाई शराब के गिलास में। भाई आवाज नहीं आ रही। कान पे लगा, इसको कान पे लगा। नो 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 नो। क्या है तेरा नाम? बे हिल जाएगा। अरे वो सब देखेंगे बाद में, हिलना है नहीं हिलना है, लेकिन नाम तो बता। बे हिल जाएगा। साले बाद में देखेंगे कौन हिलेगा, पहले नाम बता। बे मेरा नाम ही यही है, हिल जाएगा। दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सिडी नहीं करा कर दियो भाई। गैस सिलेंडर कह दो उन्हें, सब्सिडी नहीं होती वहाँ। भाई छोड़ो। तिली पैरवा सीधा कर। अबे पैर ना बोरी, सर सीधा कर रहे साला। मत कर चचा, बहुत हुरमुट लौंडा लोगो। हमरा सिखा रही बंदर के जाना तू। पापा राजनीति सिखाओ मुझे। राजनीति सीखेगा बेटा, चल फिर मार एक पंच। हाथ नहीं हटाना पापा। नहीं हटाऊंगा। राजनीति का पहला सबक, अपने बाप पे भी भरोसा मत करो। कहाँ गया बे? भाई को कपड़ा लेके भाग गया यार, बताइए तो। जा रहा यार, क्या माल जा रहा भाई। अबे भाई तूने क्यों नहीं देखा? भाई गंदी सोच और गंदी नियत दिमाग की होती है, वरना जिस्म की बनावट तो बहन की वही होती है। क्या हुआ? यार हेडेक हो रहा है। कहाँ पे? यहाँ पे। यार कोई गंदी गाली सोच ली, उससे भी गंदी सोच ली। वो है तू। किसी ने क्या खूब कहा है? कहा होगा तू अपने काम कर। अनु, तू रोज बादाम खा रही है? हाँ यार रोज खा रही हूँ, पर कोई असर ही नहीं हो रहा है। तो तू ना भिगो के खाया कर। क्यों? क्योंकि चाहे जूता हो या बादाम, भिगो के बहुत तगड़ा असर करता है। मारे लो कच्चा बहिया में कसी के सैया, मारे लो कच्चा यार आप हम छोटे हाइट वालों का मजाक क्यों उड़ाती है? जरा जोर से बोल, ऊपर तक आवाज नहीं पहुंच रही है। अरे इस गधी के साथ कहाँ जा रही है तू? अरे गधी नहीं, कुतिया है। उसी से तो पूछ रही हूँ मैं। म्यूजिक। भाई यार मेरे पैसे दे दो अब, बस बहुत हो गया। शांति से बात कर थोड़ा भाई, इतना कौन बोलता है। शांति से? हाँ शांति अब ये शांति कौन है? चलो बात करो, मेरी शांति से बात करो। करा दो, लाओ दो, नंबर दो, शांति का नंबर दो। दो भाई नंबर शांति का। सुनो तुम्हारा दिल कितना बड़ा है? बहुत बड़ा। थोड़ी सी जगह मिले। दिल में हो तुम, आँखों में तुम, पहली नजर से ही यारा। देखना मेरी फोटो, कैसा फोटो रखा हुआ है। ओए तेरे ज्यादा खूबसूरत हूँ मैं। इतना ही घमंड है ना अपनी खूबसूरती पे, तो अपने दिल की तसल्ली के लिए ना एक बार अपने आधार कार्ड का फोटो देखो। यार आज तो मजा आ गया यार, उसकी जेब में देख बहुत सारे पैसे हैं यार। हाँ आज अपन पार्टी करेंगे, जाके सबको बता दे, आज उन्हीं पैसों से पार्टी करेंगे। भाई बोल रहे हैं कि उन पैसों से पार्टी करेंगे आज। भाई देख उसकी जेब में कितने सारे पैसे हैं। भाई बोल रहे हैं कि उसके पैसों से पार्टी करेंगे आज। भाई देख भाई बोल रहे हैं कि अपना उसकी जेब में बहुत सारे पैसे हैं, अपन उससे पार्टी करेंगे आज। भाई तेरी जेब में बहुत सारे पैसे हैं, भाई बोल रहे हैं कि आज पार्टी करेंगे इससे।
हाथ गिरा अबे साले उसकी क्यों बता रहा है नहीं तो सबको बता दे अरे भैया एक कप चाय ले आओ ना यार। जी भैया अरे भैया एक काम करो आधा कप चाय ले आओ। ये लो भैया आपके आधा कप चाय देख न्यू आईफोन लाया यार कोई मस्त है यार 11 Pro Max भाई लेकिन एक बात तो है यार भाई पहले फोन गिरते थे ना तो बैटरी निकलती थी अब फोन गिरते पता है क्या निकलता है क्या निकलता है ले बताऊं तेरे बिना जिंदगी गुजारोगे किवें जान जान के लूं पुकारोगे किवें भाई यार मैं चाबी लेकर आता हूँ अपन कहीं घूमने चलते हैं यार। हाँ यार सही है बहुत दिन हो गए हाँ जल्दी आ चले चलो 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 कौन सी तेरी गाड़ी है वाली गाड़ी मेरे पास का गाड़ी चाबी लाया ना अरे मैं तो घर की चाबी की बात कर रहा था। यार अबरा से मैंने फोन खरीदा था अपने आप इसमें यार फोन लग जाता है अपने आप कोई भी वीडियो चल जाती है और अपने आप कोई भी एप्लीकेशन चालू हो जाती है भाई यार इसमें यार कैसा फोन है यार ये ओ भाई यार ये कैसा फोन दे दिया यार मुझे तूने यार क्या कुछ तो कुछ सब चीज चलती है इसमें यार हाँ यार क्या है ये बता बता अरे ये ऑटोमेटिक मोबाइल है हाँ तभी तो ऑटोमेटिक लग रहा है हेवी फोन है हेवी और मैं तो भूल ही गया था ऑटोमेटिक है 2000 रुपये और दे उसके ऑटोमेटिक है ऑटोमेटिक तुम्हें फोन नहीं दिख रहा है मेरा मैं तुम्हें कब से फोन कर रही हूँ कहीं ऐसा ना हो किसी दिन तुम फोन